अनदर व्लॉग आप लोगों का हो गया इस व्लॉग में अनदर। तो यार दूसरा अभी एक व्लॉग बनाया वो था पार्ट 1, तो ये व्लॉग है पार्ट 2। किधर है? पार्ट 2 है। तो अब मैं तुम लोग को दिखाता हूँ एक अन्नी का। पार्ट 2 है। मार दो उसे आपसे। तेरी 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 आए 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 पर चढ़ तो अब हम पार्ट 2 ब्लॉग बना रहा हूँ। ब्लॉग यहाँ पर पहुँची जा रहे हैं। हाय तो नाश्ता नुश्ता करने वाला है, वो भी नाश्ता नुश्ता करते हैं। ब्लॉग श्लॉग बना के अपना भी तो दिल हल्का करना है ना। इधर बैठ जाता हूँ मैं थोड़ी देर। हाँ हाँ घर जाके करो, घर जाओ ना, नाश्ता करो जाके घर। तो आइए अब चलते हैं। घूम शूम बड़ा हूँ यार वैसे। तो कोई बोलता कि है ना कार के साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी, तुम बैठ जाओ कोई मसला नहीं है। अभी कोई बोला कार हो ना। चलो जी चलो अब चलते हैं घर। नाश्ता नुश्ता करने वाला आई थिंक पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 अब अगला आएगा। तो यहाँ से घर वापस चल रहे हैं, वहां से आगे आगे चलो यार। सकते हैं तो अब चल रहे हैं घर जाते हैं। अभी पता ही नहीं चलना 4 बजने हैं और मुझे ट्रेन नहीं होना। तो बस क्या कर सकते हैं, दुख सुख हो रहा है। क्या दुख